Good morning students, welcome back to sessions of science class 9. I hope you and your family will be safe in this pandemic situation, so just I request you to stay home and stay safe. Don't go unnecessary outside your homes, also avoid to go into the crowded places. And if it should be necessary and have to go outside your home, stay properly, mask covers, take sanitizers with you. Always be wash your hand at a specific time of interval up to 20 seconds. So stay home and stay safe. The students today will be discussing about the new chapter of your NCERT syllabus, that is chapter number 7, Diversity in Living Organism. Now first of all, living organism, that is generally having different forms, like different type of microorganisms there, animals there, as well as the birds are there, aquatic animals there, humans are there. So a different type of formations of the organisms that can be seen. So have you ever be thought of the multitude of the life forms that should be surrounded of us? Different kind of organisms having a different shapes, different size, different their body structures, having a lesser and greater extent that can be available around of us. So for instance, consideration of cells, like for well, you compare with your friends, have you both have a same height? Does your nose is exactly same? Is your hand's palm is like your friend same? However, if we were to be compare ourselves to different type of friends, like our friends or maybe a monkey, what would we say? What generally common? Obviously, we and our friends having a lot of common when we compare ourselves with the monkeys. But suppose we are add a cow to a comparison, so we would not even think a monkey has a lot more common with is a cow. So cow having a different body structures comparison to the monkey. So all this having a different type of organisms which have to be implemented having a different desired characteristics. So we are also deciding what characteristics could be ignored. When you compare with it more than one organisms, which characteristics you have to be compared and which characteristics you have to be not been compared. So in this chapter which we have to discussing about the classifications, revolutions, like there is a two main formations. One is a part of the plants and another is a part of the animals. Two formations are there, animals and plants, which we have to discuss in formation. So before we discussing plants, we mostly discussing first of all animals, about then we have to move on to the classification, etc. So mostly we discussing about the new terms, that is a part of the animals groups. Okay, the separatings that should be a part of animals, kingdom of animals that should be saved. So animals kingdom, before we discussing animal kingdom, so first of all let we have to start to be introduce about the formations of about the animals. Let we have to start to be discussing. Animals are eukaryotic multicellular organisms. Their cells do not have cell wall. We generally discussing about first of all animals, then we discussing about the plants. So animals are the eukaryotic multicellular organisms. Their cells do not having a cell wall. Most of the animals are a mobile and have a locomotory organs, like except sponges. Sponges ko chhod ke baki sab ke paas is tarah ke locomotory organs hote hain movement ke liye, for their motion. Animals have a heterotrophic, parasitic or maybe a symbiotic mode of the nutrition. सिम्बोटिक हो सकता है या पैरासिटिक हो सकते हैं, हेट्रोट्रॉफिक हो सकते हैं, ऐसे अलग अलग मोड इसके न्यूट्रिशन के हो सकते हैं. दे आर फ्रीली लिविंग ऑर्गेनिजम्स, वो अलग अलग जगह पे फ्रीली मूव करते हैं. दिस मल्टी सेलुलर एनिमल्स दैट कैन बी डिवाइडेड इंटू द टू मेन ग्रुप्स, दो मेन ग्रुप्स में आप उसको डिवाइड कर सकते हैं. एक एनिमल्स हैविंग अ नोटोकॉड, एनिमल्स विदाउट हैविंग अ नोटोकॉड. तो जिसको हम एक को इनवर्टिब्रेट्स कहते हैं, invertebrates यानी कि animals without the backbone, that is called invertebrates. They also called as a notochord because not having a vertebral column. Notochord का मतलब क्या होता है कि not having a vertebral column, that is called as a notochord. So organisms and दूसरा जो होता है non notochord, जिसको हम not possessing notochord कह सकते हैं, और दूसरा group होता है vertebrates जिसके अंदर backbone होता है. Animals having a backbone, that is called vertebrates. इसको नॉन नोटोकॉर्ड्स भी कह सकते हैं, जिसको आप दूसरे फॉर्म में कह सकते हैं कि एनिमल्स हैविंग अ वर्टेब्रल कॉलम एंड कॉर्डेट. कॉर्डेट का मतलब होता है पोजेसिंग नोटोकॉर्ड. तो ये एनिमल का स्ट्रक्चर होता है.
तो एनिमल्स किंगडम के अंदर अगर आप देखें तो जो अलग अलग फॉर्मेशन होता है कि एनिमल किंगडम इज कंपोज्ड ऑफ अ मिलियंस ऑफ द डिफरेंट डाइवर्स ऑफ स्पीसीज. ये जो एनिमल किंगडम का जो क्लासिफिकेशन हम करते हैं तो एनिमल किंगडम हैव बीन डिवाइडेड इनटू द मेनी ऑफ द स्पीसीज. उसके अंदर ऐसे मिलियंस ऑफ डाइवर्स स्पीसीज जो है वो किंगडम ऑफ एनिमल्स के अंदर है. एनिमल्स आर क्लासिफाइड इनटू द टू डिफरेंट फाइलम्स. उनके अंदर अलग अलग फाइलम्स के अकॉर्डिंग टू डिवाइडेड होता है. लाइक उसका सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, सिमेट्री क्या है, नोटोकॉर्ड है कि नहीं है, प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ बॉडी कैविटी है. इन सब के बेसिस ऑन द बेसिस ऑफ दिस टाइप ऑफ नोटोकॉर्ड एनिमल्स को हम अलग अलग फाइलम्स और ग्रुप्स के अंदर डिवाइडेड कर सकते हैं. तो उसमें दो मेन चीज़ें हैं, एक एब्सेंस ऑफ नोटोकॉर्ड और दूसरा होता है प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड. एब्सेंस ऑफ नोटोकॉर्ड को हम इन्वर्टिब्रेट्स या आप उसको नॉन कॉर्डेट भी कह सकते हैं, और प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड को वर्टेब्रेट या कॉर्डेट भी कह सकते हैं, वॉट एवर यू कैन बी से दैट. तो ये जो इन्वर्टिब्रेट्स होते हैं, इन्वर्टिब्रेट्स में से 8 अलग अलग तरीके के फाइलम्स हैं, और जो वर्टेब्रेट्स है उसमें 5 अलग अलग तरीके के क्लासेस हैं. 8+5=13 ग्रुप्स के बारे में हमें समझना है. तो एनिमल्स जो 8 अलग अलग ग्रुप्स के अंदर डिवाइडेड होते हैं उसमें अगर हम डिस्कशन करें तो अलग अलग ग्रुप्स में हम पहले तो इस फॉर्मेशन जो है एनिमल्स के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, उसके बाद हम फंगस और उसके बारे में डिस्कशन कर लेंगे. तो ये जो एनिमल्स किंगडम के बारे में हम डिस्कशन करेंगे, एनिमल्स किंगडम के अंदर इस तरह के फॉर्मेशन जो है हमें पढ़ने हैं कि एनिमल किंगडम क्या है और कैसे इम्प्लीमेंटेशन करता है. ये सारे प्लांट किंगडम के बारे में हम एनिमल किंगडम के बारे में डिस्कशन करेंगे यहाँ से, ठीक है. प्लांट किंगडम हम बाद में डिस्कशन कर लेंगे. तो एनिमल किंगडम्स के अंदर आप देखेंगे तो अलग अलग तरीके के जो फाइलम्स और ग्रुप्स है वो डिवाइडेड हैं, जिसको हम क्लास और फाइलम्स कहते हैं. तो जो इन्वर्टिब्रेट्स उसमें जो फाइलम्स आता है उसमें सबसे पहला आता है पॉरीफेरा. पॉरीफेरा को हम स्पॉन्जेस भी कह सकते हैं. उसके बाद है कॉलेंट्रेटा, दूसरा आता है उसके बाद प्लेथीमिथेस आता है, नेमाटोडा, एनिलिडा, एर्थ्रोपोडा, मॉलस्कन, और उसके बाद आता है एकोन्ड्रोमेटा. ऐसे अलग अलग उसके ग्रुप्स आते हैं. और जो प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड है उसमें आप जैसे देखिए क्लास के अंदर एक तो क्लास ऑफ फिश जिसको पाइसिस कहते हैं, उसके बाद एम्फीबियंस, उसके बाद रेप्टाइल्स एंड देन एवियंस एंड देन मैमल्स. ऐसे अलग अलग तरीके के क्लासेस डिवाइडेड होते हैं. तो ये सारे जो है वो एनिमल किंगडम्स के अंदर क्लासिफाइड होते हैं और एनिमल्स किंगडम के अंदर वो फॉर्मेशंस किए जाते हैं. तो हम पहला जो किंगडम्स के बारे में डिस्कशन करेंगे दैट इज अबाउट द पॉरीफेरा, जो आपके यहाँ पे बुक के अंदर दिया हुआ है दैट जनरली यू सीन दैट अबाउट द पॉरीफेरा. पॉरीफेरा क्या है, बुक में दिया है उससे हम थोड़ा सा डिफरेंट डिस्कशन करेंगे. यहाँ पे फिगर दिया है उसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं पॉरीफेरा क्या है. देखिए विच इज गिवन इन टू द फिगर, जैसे यहाँ पे यूक्लिड साइकॉन्स और इसके बाद दिया है विनस बास्केट टू क्रीज. तो पॉरीफेरा जो फाइलम है एनिमल्स का, दिस इज द बेस्ड ऑन एनिमल्स. पॉरीफेरा मीन्स दोज एनिमल्स विच हैव अ पोर्स. पॉरीफेरा ऐसे एनिमल्स होते हैं जिसके ऊपर पोर्स होते हैं, छोटे छोटे पोर्स होते हैं, उसको पोर्स कहते हैं. तो पॉरीफेरा मीन्स दोज एनिमल्स दैट हैव अ पोर्स. दिस सिंपल मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स shows a cellular organization. एक simple multicellular organization है जो cellular organism को show करता है, मतलब अलग अलग तरीके के जो cell structure उसमें काम करता है. Sponges जो है एक पॉरीफेरा का एक सबसे best example है. Sponges are one of the best example of the phylum पॉरीफेरा. Sponges having a pores on their body. Sponges जो होते हैं उनके body पे pores होते हैं. एट द मिडल पोर्शन, उसका जो मिडल पोर्शन होता है जिसको स्पॉन्जिला दिख रहा है ना, दैट इज अ फिगर, दैट इज कॉल्ड स्पॉन्जिस. एट द मिडल ऑफ दिस बॉडी स्ट्रक्चर ऑफ पोर्शन स्पॉन्जिस हैव अ कैविटी दैट इज कॉल्ड स्पॉन्जोकॉल. इसको एक कैविटी होती है जिसको हम स्पॉन्जोकॉल कहते हैं. एंड दिस कैविटी ओपन्स आउटसाइड हैविंग अ लार्ज ओपनिंग दैट इज कॉल्ड ऑस्कुलम. एक बाहर इसकी कैविटी ओपन होती है दैट इज कॉल्ड ऑस्कुलम. तो वाटर जनरली हैविंग एक्वाटिक फॉर्म, सो वाटर इज ड्रॉन थ्रू दैट पर्टिकुलर पोर्स इनटू द स्पॉन्जिगल्स एंड रिलीज इनटू द ऑस्कुलम, रिलीज थ्रू द ऑस्कुलम. तो ये पूरा जो प्रोसेस होता है कि वाटर जो है डायरेक्टली ड्रॉन होता है मोस्टली इनके बॉडी के अंदर स्पॉन्जिगॉल के थ्रू, और उसको रिलीज कहाँ से किया जाता है, उसको ऑस्कुलम के थ्रू उसको डिफ्यूज किया जाता है. पॉरीफेरा ऑर्गेनिजम्स आर मोस्टली एक्वाटिक्स मैरिन एनिमल्स, बट फ्यू आर ऑल्सो लिविंग इनटू द फ्रेश वाटर, फ्रेश वाटर के अंदर रहते हैं. Animals having a porifera, having a different shapes and having a
जनरली लिव इन टू द अलोन और मे बी इन अ कॉलोनीज, अकेले रहते हैं, ग्रुप के अंदर भी रह सकते हैं. ऑल्सो दे डू नॉट शो एनी काइंड ऑफ डिविजन ऑफ लेबर ऑफ वर्क, इनके अंदर किसी भी तरह का डिविजन ऑफ लेबर वर्क नहीं होता, मतलब एक ही ऑर्गन से सारे काम किए जाते हैं. और ये जो है वो रिप्रोड्यूस करते हैं सेक्सुअली और असेक्सुअली, दोनों मेथड से रिप्रोडक्शन कर सकते हैं. दैट इज अ प्लास फाइलम ऑफ पोरिफेरा, जिसका बेस्ट एग्जांपल यहाँ पे आपको दिया है, साइकोन दिया है, स्पॉन्जिकिला दिया है, विनस फ्लावर बास्केट दिया है, यूप्लिकेटेला दिया है. दिस आर द बेस्ट एग्जांपल ऑफ द पोरिफेरा, मीन्स दोज एनिमल्स व्हिच हैविंग अ पोर्स ऑन देयर बॉडी. ठीक है, चलिए पहले के बाद दूसरा हम डिस्कशन करते हैं, जिसको हम कहते हैं कॉलेंट्रेटा. ये फिगर जो दिया है उसके बारे में डिस्कशन करते हैं, कॉलेंट्रेटा के बारे में. एनिमल्स ऑफ दिस फाइलम आर मोस्ट ऑफली एक्वाटिक्स, पानी के अंदर ही रहते हैं. मोस्ट ऑफली दिस टाइप ऑफ एनिमल्स आर लिविंग इन टू द एक्वाटिक्स रीजन्स. मोस्ट ऑफ देम आर अ मैरिन वाटर, दे आर मोस्टली सीन इन टू द मैरिन वाटर, और ऑल्सो मे बी सम ऑफ द एनिमल्स व्हिच वी हैव टू बी लिव इन टू द फ्रेश वाटर. मैरिन वाटर के भी रह सकते हैं, दे ऑल्सो लिव इन टू द फ्रेश वाटर. दिस इज ऑल्सो पार्ट ऑफ लाइक अ पॉफिरा. कॉलेंट्रेटा भी जो है वो एक्वाटिक्स ऑर्गेनिजम्स हैं, मैरिन वाटर और फ्रेश वाटर दोनों के अंदर पाए जाते हैं. अब नाउ बॉडी वॉल ऑफ दिस टाइप ऑफ द ऑर्गेनिजम्स हैविंग मेड विद द टू लेयर्स. जो कॉलेंट्रेटा जो है, इस कॉलेंट्रेटा जो ऑर्गेनिजम्स है, इसका जो बॉडी का जो स्ट्रक्चर होता है वो दो अलग अलग लेयर में बना हुआ रहता है, आउटर लेयर और इनर लेयर. आउटर लेयर को हम एक्टोडर्म कहते हैं और जो इनर लेयर होता है उसको एंडोडर्म कहते हैं. ऐसे दो तरीके के लेयर्स होते हैं, एक्टोडर्म्स और एंडोडर्म्स. एक्टोडर्म्स जो होता है उसको आउटर कहते हैं और एंडोडर्म्स को इनर कहते हैं. तो जो आउटर लेयर जो होता है, जिसको एक्टोडर्म्स कहते हैं, उसके अंदर एक स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं, दे हैविंग अ स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स जिसको हम सिंडोब्लास्ट कहते हैं, दे जनरली वी कॉल एज अ सिंडोब्लास्ट. अब ये जो दो लेयर्स है आउटर और इनर लेयर के बीच में एक जेली लाइक सब्सटेंसेस होता है जिसको मैसोगेला कहा जाता है. अ जेली लाइक सब्सटेंस विच इज अवेलेबल बिटवीन दैट टू डिफरेंट लेयर्स, दैट इज कॉल्ड मैसोगेला विच इज प्रेजेंट. अब इसके बॉडी जो होते हैं, देयर बॉडी हैव अ कैविटी ऑफ सेंटर जिसको आप पॉलेंट्रॉन कह सकते हो. ये जो ऑर्गेनिजम्स है इसके बॉडी के सेंटर में एक बॉडी ऑफ कैविटी होती है जिसको हम कॉलेंट्रॉन कहते हैं, दैट इज कॉल्ड एज कॉलेंट्रेरॉन. Their body is also having a cavity into the middle, that is called as a colentron. And colentron does the function of digestion and circulation. Colentron ka main kaam hota hai digestion ka, circulation ka, ye sare kaam wo implementation karta hai. Colentron generally opens out into the mouth, which generally does the injections as well as the ejection of food. जो इंजेक्ट करने के लिए फूड को और इजेक्ट करने के लिए दोनों में यूज किया जाता है. इसके बॉडी पे टेंटेकल्स होते हैं, टेंटेकल्स विच आर प्रेजेंट सराउंडिंग देयर माउथ. उनके माउथ के आसपास टेंटेकल्स होते हैं जो उनको किसी भी तरह के प्रेडिएटर से स्कैप करने के लिए या प्रे करने के लिए उसमें यूजफुल किए जाते हैं. अब ये जो सिंडोब्लास्ट सेल्स जो होते हैं वो मोस्ट ऑफली जो कैच एंड प्रे ऑफ द स्कैप ऑफ द प्रेडिएटर, उसके लिए इसका यूज करते हैं. इसका बेस्ट एग्जाम्पल जो है, जैसे आप हाइड्रा इज वन ऑफ द बेस्ट एग्जाम्पल, जेलीफिश इज ऑल्सो वन ऑफ द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ द कॉलेंट्रॉन, या जो एग्जाम्पल दिया है सी एनमोन, इट इज ऑल्सो बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ द कॉलेंट्रॉन. तो दूसरा फाइलम है जिसको हम कॉलेंट्रॉन कहते हैं. ओके, तीसरे ग्रुप्स के बारे में हम डिस्कशन करेंगे, वो है फाइलम जिसको हम प्लेथीहेल्मिंथस कह सकते हैं, प्लेथीहेल्मिंथस. ये जो ऑर्गेनिजम्स है, ऑर्गेनिजम्स इसका जो फिगर जो बॉडी स्ट्रक्चर दिया है वो यहाँ पे दिया है, इसके बारे में डिस्कशन करते हैं. ओके, प्लेथीहेल्मिंथस. ऑर्गेनिजम्स ऑफ दिस टाइप ऑफ ग्रुप आर मोस्ट ऑफली ट्रिपोब्लास्टिक, तीन अलग अलग लेयर्स में होते हैं. देयर बॉडीज आर जनरली फॉर्म विद द थ्री प्राइमरी लेयर्स, तीन अलग अलग लेयर्स के बने हुए रहते हैं. ये तीन जो एम्ब्रोनिक लेयर्स होते हैं, तीन टाइप के जो एम्ब्रोनिक सेल्स होते हैं जिसको एक्टोडर्म्स, एंडोडर्म्स और मैसोडर्म कहा जाता है. एक्टोडर्म्स, एंडोडर्म्स और मैसोडर्म्स, ऐसे तीन अलग अलग तरीके के लेयर्स होते हैं. देयर बॉडीज आर जनरली, एक तरीके से हम कह सकते हैं, डोर्सो वेंट्रली वेरी थीन. देयर बॉडीज आर डोर्सो वेंट्रली वेरी थीन एंड फ्लैट एंड एज वेल एज द अनसेगमेंटेड, जैसे फिगर के अंदर दिया हुआ है. डोर्सवेंट, ये जो अभी मैंने बोला कि डोर्सोवेंट्रली, मतलब क्या होता है कि इनका जो बॉडी जो होता है, देयर वेरी थीन बिटवीन द डोर्सल साइड, वेट्रल से थोड़ा सा टॉप होता है, और अनसेगमेंटेड विद द कंटिन्यूस अनलाइक अ टैप फॉर्म अर्थ फॉर्म जो होते हैं ना, जो लाइक अ सेगमेंटेड फॉर्मेशन में वैसा ही दिखते हैं. However, tapeworms has a false segment on its body. Tapeworm के अंदर false body segment होता है. This organism show a tissues grade organization. Tissues के बने हुए रहते हैं mostly. Their body lacks of cavity.
देयर बॉडी डजंट कंटेन एनी कैविटी, और जो एलिमेंट्री कैनल होता है इज इनकम्प्लीट सिंस इट्स माउथ बट नो एनस। इसका बॉडी जो है उसको आप कह सकते हो कि इनकम्प्लीट है, क्योंकि इसके बॉडी के अंदर माउथ तो है बट इजेक्शन के लिए अनस नहीं है, दे डू नॉट हैव अ स्पेसिफिक पोर्शन टू बी एग्जिटेड। इसका जो एग्जांपल जैसे देखें, फर्स्ट टाइम जो फ्लैम सेल्स थे, फ्लैम सेल्स आर फाउंड एज अ एक्सक्रीटरी यूनिट, पहले फ्लैम सेल्स के अंदर पाया गया। मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनिजम्स जो है वो हर्मापैथोड, हर्मापैथोड मतलब कि दोनों मेल और फीमेल दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो पोजिस करते हैं, और इसका जो रिप्रोडक्शन है वो क्वाइट कॉम्प्लेक्स है। जिसका एग्जांपल आप देखिए, प्लेनेरिया है, लीवर फ्लक है, टैपवॉर्म है, दीज आर द बेस्ट एग्जांपल ऑफ द प्लेथेमिथेस। ओके, नेक्स्ट जो है वो हम इसमें डिस्कशन करेंगे वो है नेमाटोडा के बारे में। ये फिगर जो है दी है वो नेमाटोडा के बारे में। नेमाटोडा इज अ वन ऑफ द फाइलम ऑफ एनिमल्स, दिस इज अ टाइप ऑफ वॉर्म्स, वॉर्म्स का एक ग्रुप है जिसको हम कह सकते हैं नेमाटोडा। दे आर वेरी राउंड एंड लाइक अ टिपिकल सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर जो होता है, अनसेगमेंटेड बॉडी स्ट्रक्चर के अंदर सिलेंड्रिकल शेप में देखने को मिलते हैं, लाइक विच इज सीन इन द फिगर। इनका बॉडी स्ट्रक्चर भी जो होता है वो ट्रिपोब्लास्टिक लेयर का होता है, दे आर ऑल्सो अ ट्रिपोब्लास्टिक लेयर, तीन अलग अलग लेयर के बने हुए रहते हैं। एंड दे लुक लाइक एज अ लॉन्ग थ्रेड, एक लॉन्ग थ्रेड के फॉर्मेशन में आपको देखने को मिलते हैं इनका जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है, दे लुक लाइक एज अ वेरी लॉन्ग थ्रेड। अब इनका जो बॉडी होता है इस तरह के ऑर्गेनिज्म का, बॉडी ऑफ दिस टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म इज साइनिंग हैविंग अ क्यूटिकल्स, इनके बॉडी पे ऐसे क्यूटिकल्स होते हैं। क्यूटिकल्स इज जनरली नॉन लिविंग ऑफ वैक्सी ऑफ कॉटिक, जिसको आप क्यूटिकल्स कह सकते हो, और एक तरीके से इनका बॉडी जो है कंप्लीट एलिमेंट्री कैनल को शो करता है, यानी कि बॉडी ऑफ कैविटी जिस तरह के ऑर्गेनिजम्स की होती है उसको सूडोफॉलियम टाइप कहते हैं। बॉडी ऑफ दिस क्वालिटी हैव अ सूडोफॉलियम टाइप, जो एक तरीके से क्या करता है, एक पूरा सूडोपॉलियम टिश्यूज को कंटेन करता है। ए ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो आपके यूनिसेक्सुअल होते हैं, यूनिसेक्सुअल मतलब बोथ मेल और फीमेल दोनों ऑर्गन अलग अलग होते हैं, दोनों जो होते हैं ग्रुप्स अलग अलग होते हैं। जैसे इसमें एग्जांपल्स में आपको दिए, एस्करिज है या ग्यूनवॉर्मा है, ये सारे बेस्ट एग्जाम्पल जो होते हैं वो नेमाटोडा के होते हैं। चलिए अभी हम डिस्कशन करेंगे वो है फिगर में आपको दिख रहा है एनेलिडा। एनेलिडा जो फाइलम है, जो एनिमल्स का ऐसा ग्रुप है दैट शुड बी लिव इन टू द लैंड एंड ऑन द पॉन्ड, जो लैंड पे भी रह सकते हैं और पॉन्ड में भी रह सकते हैं, दे आर लिविंग इन टू द लैंड और मे बी इन अ वाटर। इनका बॉडी के ऊपर बायोलेट्रल सिमेट्री होता है, बायोलेट्रल सिमेट्री मतलब क्या, इनका जो बॉडी का जो लेफ्ट साइड और राइट साइड का बॉडी का आप देखोगे तो दोनों का डिजाइन सेम होगा, लेफ्ट साइड का बॉडी स्ट्रक्चर और राइट साइड का बॉडी स्ट्रक्चर, दोनों बॉडी स्ट्रक्चर जो इनकी डिजाइन होगी वो सेम होगी, इसीलिए इसको बायोलेट्रल सिमेट्री कहा जाता है। सो एनिमल्स ऑफ दिस ग्रुप इज अ बायोलेट्रल सिमेट्री, मतलब लेफ्ट और राइट साइड का इनका बॉडी का डिजाइन सेम होता है। एनिमल पोजेसेस द ट्रू कॉलियम लाइक नेमाटोडा, इनके ऊपर ट्रू कॉलियम स्ट्रक्चर होता है। एंड बॉडी ऑफ दिस एनिमल्स दैट डिवाइडेड इनटू द मेनी सेगमेंट, एक से ज्यादा सेगमेंट का बॉडी डिवाइडेड होता है, दैट इज अ सेगमेंटेड पार्ट, डिवाइड कर सकते हैं बॉडी को अलग अलग पार्ट में। देयर बॉडी इज सराउंडेड विद अ क्यूटिकल्स व्हिच कीप्स द बॉडी वेरी मॉइस्चरस एंड ऑल्सो हेल्प इन टू द रेस्पिरेशन, इनके बॉडी पे क्यूटिकल्स पाए जाते हैं जो इनके बॉडी को काफी मॉइस्चरेबल रखता है और रेस्पिरेशन में हेल्प करता है। द ऑर्गेनिजम्स हैव अ नेफ्रिडिलियम्स फॉर द एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन के लिए स्पेसिफिक ऑर्गन्स होते हैं। And the system is made with the nerve of the ganglion. Ganglion क्या है? It is a group of the nerve cell. उसका ही बना हुआ रहता है। And इसके अंदर जो locomotive organs होते हैं जिसको set कहते हैं, SETA, set. और इसके अंदर जो reproduction होता है वो sexual methods से होता है, जिससे यहाँ पर example दी earthworm है, leech है, nacreous है। These are one of the best example of the class that is the annelida. ये annelida के बारे में। Next जो हम discussion करेंगे वो है आपका जो group है that is called as arthropoda. आर्थ्रोपोडा का मतलब होता है द ग्रुप्स विच हैविंग अ जॉइंट लेग्स, जैसे आप आपको फिगर दिया होगा आर्थ्रोपोडा, इसके बारे में ये जो फिगर्स दी है दैट इज अ ग्रुप ऑफ आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा इज अ ग्रुप मींस इट इज हैविंग अ जॉइंट लेग्स, दस एनिमल्स ऑफ दिस फाइलम्स हैव जॉइंट लेग्स और जॉइंट अपेंजेस, अपेंजेस मतलब एक्सटर्नल पार्ट ऑफ बॉडी, अपेंजेस को आप क्या कह सकते हो, इट इज वन ऑफ द एक्सटर्नल पार्ट ऑफ बॉडी, तो उसके साथ वो जुड़े हुए रहते हैं। आर्थ्रोपोडा इज अ डाइवर्स ग्रुप ऑफ एनिमल्स विच इज जनरली फाउंड एवरीवेयर ऑन टू द लैंड, लैंड पे हर एक जगह देखने को मिलते हैं, ऑल्सो इवन इन टू द वॉटर दे
ये पानी में भी आपको देखने को मिल सकते हैं. सॉइल और इवन इनटू द वाटर दे हैव टू बी सीन. दे मे बी फ्री लिविंग एंड पैरासिटिक्स, कहीं भी घूम सकते हैं और पैरासिटिक्स होते हैं. दीज एनिमल्स आर ट्रिपोब्लास्टिक एंड देयर बॉडी सेगमेंटेड. एनिमल्स क्या होते हैं, ट्रिपोब्लास्टिक होते हैं और इनका बॉडी जो होता है सेगमेंटेड होता है, डिवाइड हो सकता है एज अ पार्ट. ईच सेगमेंट हैज जॉइंट विद द एपेंजेस. हर एक सेगमेंट इनका बॉडी का एक एक्सटर्नल पार्ट ऑफ बॉडी जिसको एपेंजेस कहते हैं उससे जुड़ा हुआ रहता है. मोर एवर द बॉडी इज ऑफन डिवाइडेड इंटू द थ्री पार्ट, नेमली हेड, थ्रॉक्स एंड एब्डोमेन. तीन अलग अलग पार्ट्स में इनका बॉडी का जो सेगमेंट होता है डिवाइड होता है, हेड, थ्रॉक्स एंड एब्डोमेन. द बॉडी इज अ होमोकॉल. होमोकॉल का मतलब क्या होता है कि दैट कैविटी इज फुल विद द ब्लड. इनका बॉडी जो होता है वो ब्लड का बना फुल रहता है. दे मोस्टली रेस्पायर थ्रू द गिल्स, मे बी ट्रैकियस, मे बी द लंग्स और मे बी द बुक लंग्स. बुक लंग्स मतलब क्या होता है, उनका जो स्कैच प्लेस होता है ना, जो स्किन्स जो होते हैं काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, उसकी वजह से वो इम्प्लीमेंटेशन करते हैं. दे जनरली एक्सक्रेटेड थ्रू द ग्रीन ग्लैंड्स जिसको मालफियन ट्यूबल्स कहा जाता है, उसके थ्रू बॉडी के बाहर अपना एक्सक्रेशन करते हैं. आर्थ्रोपोड्स जो है वो पीरियडिकली शेड ऑफ देयर स्केलेटन आफ्टर पॉसेसिंग द कोट ऑफ माइटिंग एंड ग्रो अ न्यू स्केलेटन. एक नया स्केलेटन को ग्रो करते हैं और इनके अंदर भी सेपरेट सेक्सेस होते हैं. नियरली 80% ऑफ जो एनिमल्स जो पाए जाते हैं वो इस फाइलम आर्थ्रोपोडा ग्रुप के ही होते हैं, जिसमें प्रॉन्स है, क्रैब्स है, स्कॉर्पियंस है, बटरफ्लाई है, हाउस फ्लाई है. ये सारे जो एग्जाम्पल्स होते हैं वो आपके आर्थ्रोपोडास के होते हैं. नेक्स्ट जो हमें डिस्कशन करना है वो है एकोंड्रोमेटा. यहाँ पे आपको फिगर दिया है, उसके बारे में डिस्कशन करते हैं एकोंड्रोमेटा. अभी ये जो एकोंड्रोमेटा है उसके बारे में अगर डिस्कशन करें तो बोथ दे आर एक्वाटिक्स एज वेल एज द मैरिन एनिमल्स, दे आर जनरली फ्री लिविंग. ये मैरिन वाटर्स में भी देखने को मिलते हैं, एक्वाटिक्स रीजन में भी देखने को मिलते हैं, एक्वाटिक्स में भी स्पेशली मैरिन वाटर में देखने को मिलते हैं. देयर बॉडी वॉल इज मेड विद द स्पेसिफिक कैल्सियस. कैल्सियस मतलब कैल्शियम कार्बोनेट प्लेट का इनका बॉडी स्ट्रक्चर बना हुआ रहता है. मोस्ट ऑफली ऑर्गेनिजम्स पे ऐसे टाइप का स्पाइन ऑफ प्लेट होता है जो कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ रहता है. अ वेरी यूनिक फीचर, एक काफ़ी यूनिक फीचर होता है जो ऑर्गेनिज्म का, दैट हैव टू बी क्रिएट द वाटर वैस्कुलर सिस्टम, जहाँ पे सेवरल कैनल्स जो होते हैं उसके साथ जुड़े हुए रहते हैं एक्सटेंशंस ऑफ द ट्यूबर फीट. और ये जो ट्यूब फीट इसके अंदर जनरेटेड होता है कैप्चरिंग ऑफ फूड हो या रेस्पिरेशन हो एक्सक्रेशन हो उसमें हेल्प करता है. जिसका बेस्ट एग्जाम्पल आप देखना चाहो तो यहाँ पे दिया हुआ है एस्क्रेस, जिसको स्टार फिश कह सकते हैं, ब्रिटल स्टार कह सकते हैं, या सी क्लम्बर या सी ली, ऐसे एग्जाम्पल्स जो हैं उसके फॉर्मेशन में कंसिडर किए जा सकते हैं. ठीक है, चलिए उसके बाद जो है वो प्रोटोकॉड. देखो इसमें एक और रह गया मॉलस्का के बारे में समझाना. देखिए मॉलस्का एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसका बॉडी का जो स्ट्रक्चर होता है काफ़ी सॉफ्ट होता है और बॉडी जो है सेगमेंटेड होती है मॉलस्का के अंदर. और इसका बॉडी जो है वो कवर्ड होता है एक तरीके के से हार्ड और एक कंटिन्यूस सेल जो कैल्शियम का बना हुआ रहता है, जिसमें हम देख सकते हैं कि ये जो फिगर आपको दिख रही है यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड आपके फॉर्मेशन में. तो एक्वाटिक्स एनिमल्स ऑफ दिस फाइलम रेस्पायर थ्रू द स्पेसिफिक स्टेट इंडिया, जबकि जो इनलैंड एनिमल्स होते हैं वो रेस्पायर करते हैं लंग्स के थ्रू. ये लोकोमोशन को परफॉर्म करते हैं थ्रू देयर फीट, फीट के थ्रू लोकोमोशन को परफॉर्म करते हैं. और इनके बॉडी के अंदर एक ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है और एक्सप्रेशन जो होता है वो किडनी के थ्रू होता है. इसका बेस्ट एग्जाम्पल यहाँ दिया, इस ऑक्टोपस है, पायला है, चाइटन्स है, ये सारे बेस्ट एग्जाम्पल जो होते हैं इसके कंसिडर किए जाते हैं. नेक्स्ट जो हमें डिस्कशन करना है वो है फाइलम कॉर्डेटा के बारे में. एनिमल्स ऑफ फाइलम कॉर्डेटा आर हाईली डेवलप्ड. इस तरह के जो एनिमल्स होते हैं दे आर वेरी हाईली डेवलप्ड एनिमल और इनके अंदर अलग अलग तरीके के डिस्टिंक्ट फीचर्स पाए जाते हैं, लाइक दे हैव रॉड लाइक नोटोकॉर्ड ऑफ द सम स्टेजेस ऑफ लाइफ, या फिर दे हैव अ हॉलो ट्यूबर नर्व कॉर्ड इन टू द डॉर्सल रीजंस, मे बी दे हैव अ गिल्स टाइप ऑन सम स्टेज ऑफ लिविंग. तो इसमें दो तरीके के डिवाइड हो सकते हैं, प्रोटोकॉर्ड हो सकता है और दूसरा वेट्रोबेट हो सकता है. प्रोटोकॉर्ड यानी कि जिसके अंदर नोटोकॉर्ड हो और जो प्रॉपरली हेड और ब्रेन को कंटेन करते हो उसको प्रोटोकॉर्ड कहते हैं. और वेट्रोबेट हम किसको कहते हैं, कैसे वेट्रेबल कॉलम, दे हैव अ वेट्रेबल कॉलम इन प्लेस ऑफ नोटोकॉर्ड, नोटोकॉर्ड के जगह पे वेट्रेबल कॉलम हो और इनके बॉडी के अंदर भी प्रॉपर हेड और ब्रेन हो, इसको आप कह सकते हैं प्रोटोकॉर्ड. तो ऐसे जो वेट्रोबेट्स हैं उसमें पांच तरीके के क्लासेस हमें पढ़ने हैं, जिसमें पाइसेस, क्लास ऑफ फिश, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, एवियंस और मैमल्स
ऐसे अलग अलग पांच ग्रुप्स के बारे में हमें डिस्कशन करना है, दैट शुड बी क्लास ऑफ द प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल्स के बारे में वो हम डिस्कशन करेंगे। तो ये जो डिवीजन जो बनता है आपका प्रोटोकॉल डेटा के बारे में, तो प्रोटोकॉल डेटा मोस्टली दिस टाइप ऑफ एनिमल्स आर मैरिन, मैरिन एनिमल्स होते हैं। एनिमल्स ऑफ दिस टाइप ऑफ डिवीजन पोजेसेस द वेरी वेल नोटोकॉड, मतलब जनरली लीव स्पेसिफिक नोटोकॉड्स प्रोवाइड अ प्लेस फॉर अटैचिंग मसल्स फॉर देयर मूवमेंट, जिसमें अलग अलग तरीके के एग्जाम्पल्स आप ले सकते हैं। तो उसमें हम पहला डिस्कशंस करेंगे इसके बारे में, जो वेट्रमेट्स के बारे में, फिश के बारे में, पाइसिस जिसको कहते हैं। सो पहला जो ग्रुप है जिसको वेट्रमेट्स ग्रुप कहते हैं, वेट्रमेट्स ग्रुप यानी कि एनिमल्स का अंदर जो नोटोकॉर्ड होता है वो वेट्रमल कॉलम के अंदर कन्वर्टेड हो जाता है और वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम होता है और डाइजेस्टिव सिस्टम भी होता है और रेस्पिरेशन लंग्स के थ्रू करते हैं एटसेट्रा, सारे प्रोसेस जो होते हैं वेट्रमेट्स के अंदर किए जाते हैं। तो वेट्रमेट्स के अंदर पांच अलग अलग तरीके के क्लासेस है, जिसमें पहला क्लासेस जो है वो है क्लास ऑफ फिश, फिश क्लास के बारे में हम डिस्कशन करेंगे, जिसको पाइसिस कहा जाता है। फिश इज जनरली लिव इन टू द वॉटर, मोस्टली दे ओनली लिव इन टू द वॉटर एंड स्किन इज कवर्ड विद द स्केल, इनका जो स्किन होता है वो स्केल से कवर्ड होता है एंड द बॉडी इज अ स्पाइंडल शेप, इनका बॉडी स्पाइंडल शेप का होता है और रेस्पिरेशन जो है वो गिल्स के थ्रू करते हैं एंड इट्स जनरली लोकोमोशन, जो मूवमेंट होता है वो उनके बॉडी के ऊपर जो फिन्स होती है उसके थ्रू वो कम्प्लीमेंट करती है। इनमें दो तरीके के फिन्स होती है, एक पेक्ट्रल फिन्स और एक पैल्विक फिन्स, दो तरीके के फिन्स होते हैं पेक्ट्रल और पैल्विक। और ये जो टेल होती है, टेल ऑफ फिन्स आर अनपेड, इनकी टेल जो होती है वो अनपेड होती है और जनरली वो मूवमेंट में हेल्प करता है किस डायरेक्शन के अंदर मूव करना है। फिश ऑन द बेसिस ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ द फिश, कि ये जो हम देखते हैं कि ये डायरेक्शन चेंज जो होता है कि फिशेज आर लेटरल लाइन इन टू द सिस्टम ऑन देयर बॉडी, एक्चुअली द माइक्रोस्कोपिक ऑर्गन्स दैट चेंजेस द सराउंडिंग ऑफ वाटर इन देयर बॉडी। और कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, दे आर जनरली कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स। फिशेज मोस्टली जो होता है कि इनका जो कोल्ड ब्लडेड एनिमल होने का एक रीजन होता है कि देयर बॉडी ऑफ टेम्परेचर मोस्टली डिपेंड्स ऑन द सराउंडिंग ऑफ एनवायरमेंट वेयर दे हैव टू लिव, उसके अकॉर्डिंग उनका बॉडी का जो टेम्परेचर वो इम्प्लीमेंट होता है। मोस्टली फिशेज जो होते हैं वो दे हैव टू ले द एग्स, एग्स को ले करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ देयर स्ट्रक्चर ऑफ इंटरनल स्केलेटन, उनका बॉडी का जो इंटरनल स्ट्रक्चर जो होता है उसके हिसाब से हम दो तरीके के फिश में उसको हम डिवाइडेड कर सकते हैं, टू टाइप ऑफ फिशेज दैट कैन बी डिवाइडेड। एक जो होता है उसको हम कार्टिलेज फिशेज कहते हैं और दूसरे को हम बोनी फिशेज कहते हैं, वन इज कॉल्ड कार्टिलेज फिशेज और दूसरे को हम बोनी फिशेज कहते हैं। तो कार्टिलेज फिशेज और बोनी फिशेज में क्या डिफरेंस है पहले वो समझ लेते हैं। कार्टिलेज फिशेज जो होते हैं कि इंटरनल स्केलेटन जो होता है वो कार्टिलेज का बना हुआ रहता है, इसमें शार्क है, रे फिश है एटसेट्रा, और बोनी फिशेज जो होता है उनका बॉडी का स्ट्रक्चर जो इंटरनल स्केलेटन बोन का बना हुआ था, इसमें रोहू है, सी हॉर्स है, ये सारे एग्जाम्पल जो होते हैं वो क्लास फाइलम ऑफ फिश के होते हैं। ओके, नेक्स्ट जो दिया है आपको वो इसमें क्लास ऑफ फिश के बाद हम डिस्कशन करते हैं सेकंड जो है 7.5.10, एक मिनट नाइन, हाँ वो सेकंड पीसीस था, फोर्थ रेप्टाइल है, यहाँ पे एक और दिया होगा आपको वो हम डिस्कशन कर लेते हैं। यहाँ पे एम्फीबियंस के बारे में दिया है, देखो एम्फीबियंस के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं। ये जो फिगर्स दिया है आपको एम्फीबियंस का दिया है। एम्फीबियंस दैट इंक्लूड द फ्रॉग एंड टॉड्स, फ्रॉग और टॉड्स को इंक्लूड करता है वो। दिस टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स, ये जो एम्फीबियंस जो ऑर्गेनिजम्स है, दिस टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स आर लिव इन टू द वॉटर एंड ऑल्सो दे हैव टू लिव ऑन टू द लैंड, वाटर पे भी रहते हैं और लैंड पे भी रहते हैं, सो दे आर जनरली कॉल्ड एज अ एम्फीबियंस। इनका जो स्किन होता है, स्किन ऑफ दिस फॉर्मेशन, दे डू नॉट हैव स्केल, इनके स्केल नहीं होते हैं और स्किन काफ़ी स्मूथ होती है और मॉइस्चरेबल होती है, दे स्लिमली एंड दे मॉइस्चरेबल। स्किन के अंदर एक स्पेसिफिक ग्लैंड होता है जिसको म्यूकस ग्लैंड कहते हैं, एम्फीबियंस के बॉडी के स्किन के अंदर एक ग्लैंड होता है म्यूकस ग्लैंड, और इसका जो बॉडी है डिवाइडेड होता है हेड ट्रंक के अंदर, ट्रंक जो है वो टेल तक एक्सपांड होता है, दो ग्रुप में डिवाइडेड होता है हेड और ट्रंक, और ट्रंक जो है वो टेल तक एक्सपांडेड होता है। और ये जो स्पेसिफिक जो टेडपोल्स होते हैं, टेडपोल का जो रेस्पिरेशन होता है वो किसके थ्रू करते हैं, गिल्स के थ्रू करते हैं, जबकि जो एडल्ट होते हैं वो स्किन या लंग्स के थ्रू रेस्पायर करते हैं। एम्फीबियंस जो है वो थ्री हार्ट चैम्बर्ड एनिमल और कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, क्योंकि इनका बॉडी का स्ट्रक्चर जो टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, जिसमें फ्रॉग है, टॉड है, सेलेमेंडोर है,
ये सारे एग्जाम्पल्स जो है वो एम्फीबियंस के दिए जाते हैं। उसके बाद ये जो ग्रुप दिया है वो है रेप्टाइल्स का ग्रुप। रेप्टाइल्स के ग्रुप के बारे में मैं केवल फिगर आपको दिखाता हूँ और फिर मैं उसके बारे में समझाता हूँ। रेप्टाइल्स जो ग्रुप है, ऑर्गेनिजम्स ऑफ दिस टाइप ऑफ ग्रुप्स हैविंग अ वेरी ड्राई स्केली स्किन, काफी ड्राई एंड स्केली स्किन होता है। जनरली इस तरह के जो रेप्टाइल्स होते हैं उनके जो फॉर्मेशन होते हैं टू पेयर्स ऑफ लिम्ब, एक्सपेक्ट टू स्नेक विच इज लेम्बलेस। तो जो रेप्टाइल्स होते हैं उनके अंदर पेयर ऑफ लिम्ब्स होते हैं, जो स्नेक है उसके अंदर वो लिम्बलेस है लेकिन फिर भी वो रेप्टाइल ग्रुप के अंदर आता है। एंड दे रेस्पायर थ्रू द लंग्स, लंग्स के थ्रू रेस्पायर करते हैं। वो जो है थ्री चैम्बर्ड हार्ट वाले एनिमल्स होते हैं लाइक लेजर्ड है या फिर स्नेक है या कैमेलियन है, टर्टल है, दिस आर जनरली पार्ट ऑफ द रेप्टाइल्स। रेप्टाइल्स के बाद जो है वो है नेक्स्ट, जिसको हम एवियंस कहते हैं, जिसको एवियंस भी कहा जाता है, क्लास ऑफ बर्ड्स। एविस यानी कि बर्ड्स, यहाँ पे मैं फिगर आपको दिखा रहा हूँ एवियंस के बारे में, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड दिया है। एवियंस और मे बी सेड इज अ बर्ड्स इज अ बॉडी विद कवर्ड विद द फीदर्स, इनका बॉडी जो है पूरा का पूरा फीदर्स से कवर्ड होता है। एंड द फोर लिम्स इज ट्रांसफॉर्म इन टू द विंग्स एंड फॉर द फ्लाइट। जो फोर लिम्स होते हैं जो रेप्टाइल्स के अंदर वो किसमें कन्वर्टेड हो जाते हैं, वो इसके अंदर कन्वर्टेड हो जाते हैं विंग्स के अंदर, दैट शुड बी यूज फॉर द फ्लाइट। और दे जनरली यूजेस द पोस्टीरियर लिम्स फॉर द वॉक, टू लैंड, मे बी सीट ऑन टू द ब्रांचेस ऑफ ट्री एटसेट्रा, इसके लिए अपने पोस्टीरियर लिम्ब का यूज करते हैं। और जो पोस्टीरियर लिम्ब्स होते हैं ऑल्सो बी मॉडिफाइड व्हेन दे आर इनटू द एक्वाटिक सीजन हेल्प फॉर द स्विम, वो पोस्टीरियर रीजन जो है स्विमिंग के लिए यूज होता है। इनका जो इंटरनल स्केलेटन होता है, द इंटरनल स्केलेटन ऑफ द क्लास एवियंस इज पोरस। पोरस मतलब क्या होता है, उनका बॉन्ड पे थोड़े छोटे होल्स होते हैं, इसके वजह से क्या होता है काफी लाइट वेटेड होते हैं, दे आर वेरी लाइट वेटेड एनिमल्स। द जॉ विच लैक ऑफ टीथ ऑफ देयर माउथ हैज अ हॉर्नी बीक, ओके, एंड दे हैव अ कंप्लीट फोर चैम्बर हार्ट विद द टू एंट्रिकल्स एंड द टू वेंट्रिकल्स, दैट इज अ क्लास एवियंस। एंड दे मोस्टली रेस्पायर थ्रू द लंग्स, इनका रेस्पिरेशन लंग्स के थ्रू होता है। इनके जो एयर सैक्स होते हैं दैट शुड बी अटैच विद द लंग्स। फोर चैम्बर हार्ट वाले वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, यूनिसेक्सुअल होते हैं, मोस्ट ऑफली एक को ले आउट करते हैं, जिसमें आप देख सकते हो कि इसके अंदर यूरिनरी ब्लेडर एब्सेंट होता है। यूरिनरी ब्लेडर इज एब्सेंट इन टू द बर्ड्स, फॉर एग्जाम्पल एक हेरोन है, ऑस्ट्रिच है, पेजन है, क्रॉ है, स्पैरो है, दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ द क्लास एवियंस। और लास्ट जो क्लास है वो है क्लास ऑफ मैमल्स, दैट इज कॉल्ड मैमेलिया। इसका जो स्किन होता है, क्लास ऑफ मैमल्स आर वार्म ब्लडेड एनिमल्स, दीज आर द वार्म ब्लडेड एनिमल्स, देयर स्किन हैव हेयर एज वेल एज द ऑयल ग्लैंड्स एंड द स्वेट ग्लैंड्स, ये क्लास ऑफ मैमल्स के अंदर होता है। दे ऑल्सो हैव अ एनिमल्स हैविंग अ कंप्लीट फोर चैम्बर हार्ट विद टू एंट्रिकल्स एंड टू वेंट्रिकल्स। देयर एक्सटर्नल ईयर्स हैव अ पीना, दैट इज कॉल्ड फ्लैश, जिसके थ्रू वो साउंड को एब्जॉर्ब करते हैं। एंड दे रिस्पायर थ्रू द लंग्स, और वो अपने जैसे ही नए ऑर्गेनिजम्स को रिप्रोड्यूस करते हैं, हैविंग अ बर्ड लाइक बैट, रैट, कैट, मैन, व्हेल एटसेट्रा, दिस ऑल आर ग्रुप इन द मैमल्स। आई होप कि आज का जो सेशन पढ़ा है मैंने अबाउट द क्लास ऑफ एनिमल्स, दैट इज कॉल्ड एज अ किंगडम ऑफ एनिमल, पांच तरीके के किंगडम्स पढ़ने हैं, एनिमल किंगडम, प्लांट किंगडम, फंगी किंगडम, मोनेरिया एंड प्रोटिस्टा। ये पांच किंगडम में पहला जो हो गया है एनिमल किंगडम, दैट शुड बी कंप्लीटेड। व्हेन वी मीट टुमारो वी डिस्कसिंग अबाउट द रिमेनिंग फोर्स लाइक मोनेरिया, प्रोटिस्टा, फंगस एंड द प्लांट, दिस विल डिस्कसिंग टुमारो। तो आई होप कि टुडे सेशन दैट शुड बी इजीली अंडरस्टूड बाय यू। द व्हाट एवर वी डिस्कसिंग टुडे, जस्ट रीड इट, रिवाइज इट, ट्राई टू अंडरस्टैंड इन अ सिंपल वर्ड एंड राइट द आंसर्स व्हिच इज गिवन इनटू द एक्सरसाइज। Till take care and don't go outside your home unnecessary. So stay home, stay safe, keep updating your knowledge by using different digital medium of learning by the different mediums of the social media's platform. So students, take care and we'll meet tomorrow with the other topic of this chapter. Take care and bye.